नमस्कार, हेल्दी लाइफ गोल्स यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड, जैसा कि हम सभी जानते हैं, कोरोना वायरस का संक्रमण बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा है। कोरोना वायरस की तीसरी लहर हमारे देश में आ चुकी है। बहुत ही तेज़ी से ये फैल रहा है और इसके परिणाम बहुत ही भयानक हमें देखने मिल रहे हैं। ऐसे में बहुत ही ज़रूरी है कि सभी एहतियात बरतें। जो भी एहतियात आपको बरतने के लिए कहा गया है उनका आप स्ट्रिक्टली पालन करें। इसके अलावा खुद का और अपने परिवार में सभी सदस्य का विशेष ध्यान रखें ताकि इस कोरोना वायरस के चपेट में कोई भी ना आ पाए। यूट्यूब पर आए दिन कई सारी वीडियोज़ अपलोड हो रही है कोरोना वायरस के संक्रमण से बचने के लिए। हमें ये होम रेमेडीज़ लेनी है, वो होम रेमेडीज़ लेनी है और हम में से कई सारे लोग उनका पालन भी कर रहे हैं। कुछ लोगों को उसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं और कुछ लोगों को उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी देखने मिल रहे हैं। क्योंकि ये जो मौसम है फ्रेंड्स, गर्मियों का मौसम है, इसमें स्पेशली जो भी हम होम रेमेडीज़ ले रहे हैं उसमें सारी चीज़ें गर्म होने के कारण कई सारे लोगों को इन होम रेमेडीज़ के साइड इफ़ेक्ट्स भी देखने मिल रहे हैं। बट आज इस वीडियो में मैं आपको जो होम रेमेडी बताने वाली हूँ फ्रेंड्स, इसे मैं आपको जिस तरह से बताऊँगी उस तरीके से अगर आप इसे लेते हैं तो 100% आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स इसके देखने नहीं मिलेंगे। और मैं आपको दावे के साथ कह रही हूँ फ्रेंड्स, अगर आपको खांसी, ज़ुकाम, सर्दी, गले में जो बलगम की समस्या होती है, छाती में बलगम जम जाना, ये जो समस्या होती है, इसमें 100% आपको आराम मिलेगा। और फ्रेंड्स, इन समस्याओं से आपको बचाने के लिए भी जो है ये होम रेमेडी 100% इफ़ेक्टिव तरीके से काम करती है। मैं खुद इस होम रेमेडी को काफ़ी दिनों से ले रही हूँ, इसलिए आज मैं आप लोगों के साथ ये शेयर कर रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं इस होम रेमेडी को कैसे बनाना है। सबसे पहले तो गैस की फ्लेम ऑन कर दें और इस पर इस तरह से एक आप तड़का पैन रख दें या कोई भी पैन आप रख सकते हैं। बाद में आपको इसमें डालना है काली मिर्च। तो फ्रेंड्स, काली मिर्च जो है सर्दी, खांसी, ज़ुकाम की समस्या में राहत दिलाने में बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। जो गले में कफ जम जाता है या छाती में जो कफ जम जाता है उसे पतला कर देती है और इसे बाहर निकालने में बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो यहाँ पर करीब मैंने 8 काली मिर्च ले ली है और 4 यहाँ पर मैंने लौंग ले ली है। लौंग भी जो है फ्रेंड्स सर्दी, खांसी, ज़ुकाम में बहुत ही फ़ायदा करती है। इसकी तासीर गर्म होती है। हमें अगर गले में बलगम जम गया है या हमें खराश की प्रॉब्लम है, गले में खांसी की प्रॉब्लम है, तो इसमें जो है ये लौंग बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। नेक्स्ट जो है फ्रेंड्स, आपको इस तरह से दालचीनी लेनी है और इस तरह से इसके टुकड़े करके आपको डालने हैं। दालचीनी जो है इम्यूनिटी को बढ़ाने में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ये वज़न भी कम करने में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसमें कई सारे एंटीऑक्सीडेंट्स गुण पाए जाते हैं। तो इन सारी ही चीज़ों को हमें थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेना है। धीमी आंच पर ही आपको इन्हें ड्राई रोस्ट कर लेना है, अदरवाइज़ ये जल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं 1 मिनट में ही जो है ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से ड्राई रोस्ट हो जाती है। तो मैंने इसे एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब जो है फ्रेंड्स, इन सारी चीज़ों को हमें एक इस तरह से खलबत्ते में डालकर इसका बारीक पाउडर बना लेना है। अच्छी तरह से आपको इसे बारीक करना है क्योंकि हम अब इसे बच्चों को भी देने वाले हैं, तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए बच्चे को। इसलिए अच्छी तरह से इसका, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने पाउडर बना लिया है। अब मैं फिर से एक बार इस पैन को गैस पर रख दूँगी। जैसा कि आप देख रहे हैं गैस की फ्लेम मैंने ऑन कर दी है और धीमी आँच पर ही हमें रखना है। इस तरह से मैं थोड़ा सा गुड़ ले लूँगी। जहाँ तक हो सके फ्रेंड्स ऑर्गेनिक गुड़ का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर जो है मैंने आधा कटोरी गुड़ ले लिया है। इसमें मैं थोड़ा सा अदरक का रस डाल रही हूँ। तो करीब 2 से 3 चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है अदरक का रस। तो अदरक का रस भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर जो सूंठ पाउडर आती है, ड्राई जिंजर पाउडर, उसका भी आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये जो हमने पीस कर रखा था पाउडर, उसे मैंने इसमें डाल दिया है। जैसा कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, इसमें इस तरह से बुलबुले आ रहे हैं। जब ये आने बंद हो जाए तब तक कि हमें इसे ऐसे ही इसी तरह से अच्छी तरह से पकने देना है। तो यहाँ पर मैंने चुटकी भर काला नमक डाला है। काला नमक जो है हमारे हाजमा को ठीक रखने में बहुत ही अच्छा होता है। नेक्स्ट जो है फ्रेंड्स, मैं इस तरह से देसी हल्दी मेरे घर में मैं पाउडर बनाकर रखती हूँ, तो ये चुटकी भर मैं इसमें डाल रही हूँ। इसमें एंटीसेप्टिक गुण पाए जाते हैं, एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर होती है हल्दी। सर्दी, खांसी, ज़ुकाम और वायरल संक्रमण से दूर रखने में हल्दी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो इन सारी चीज़ों को हमें एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, इसका कलर चेंज हो रहा है और इसकी जो कंसिस्टेंसी है हमें इतनी ही रखनी है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं अब इसमें जो है बुलबुले आने कम हो गए हैं। तो इसी तरह से मैं इसे थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी इन सारी चीज़ों को। इस होम रेमेडी के इस्तेमाल से गले में जो कफ जम जाता है, छाती में कफ जम जाता है, श्वास नलिका में जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या हो जाती है जिससे हमें श्वास लेने में दिक्कत होती है, इन सभी समस्याओं में ये होम रेमेडी बहुत ही इफेक्टिव तरीके से काम करती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है। अब हमें इस होम रेमेडी को थोड़ा ठंडा होने देना है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये जो होम रेमेडी है ठंडी हो चुकी है। मैं इसे एक बॉल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। आप चाहो तो ज़्यादा क्वांटिटी में भी बनाकर इसे 4 से 5 दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं, बट मैं इसे रोज़ाना फ्रेश बनाती हूँ और इसका इस्तेमाल करती हूँ। आप चाहो तो इसे 1 टाइम बनाकर 3-4 दिन के लिए भी इसे स्टोर करके रख सकते हैं। एक बॉटल में वगैरह आप इसे अच्छी तरह से स्टोर कर सकते हैं। बड़े बुजुर्ग अगर आपको संक्रमण है तो आप सुबह 1 चम्मच और शाम को 1 चम्मच इस तरह से इस होम रेमेडी को आपको रोज़ाना लेना है। अगर संक्रमण नहीं है तो आपको सिर्फ
सिर्फ 1 चम्मच सुबह में इसे लेना है। अब जिन बच्चों की उम्र 5 साल से ऊपर और 10 साल से नीचे है, ऐसे बच्चों को इस होम रेमेडी का आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच शाम में इस तरह से देना है। और किसी भी प्रकार का अगर संक्रमण नहीं है तो 1 दिन की गैप के बाद आपको इस होम रेमेडी को लेना है, और अगर किसी भी प्रकार का संक्रमण आपको महसूस हो रहा है तो डेली इसे आपको लेना है। जिन बच्चों की उम्र 2 साल से ऊपर और 5 साल से नीचे है, ऐसे बच्चों को इस होम रेमेडी का आपको चौथा हिस्सा देना है, इससे ज़्यादा नहीं देना है, और एक ही टाइम देना है, या तो सुबह में दे या तो शाम में दे, और 1 दिन की गैप के बाद ही आपको बच्चों को इसे देना है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने आपको जैसे बताया है वैसे ही आपको इस होम रेमेडी को बनाना है, और जैसे मैंने आपको इसे लेने के लिए कहा है, जितनी मात्रा लेने के लिए कही है उसी तरह से आपको लेना है, ताकि इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स आपको एक्सपीरियंस करने ना मिले। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी कफ, खांसी की समस्या से परेशान है, सांस लेने में दिक्कत है आपको, इसके अलावा मुंह में कड़वापन है, स्वाद नहीं है मुंह में, तो इन सभी समस्याओं पर आप इस होम रेमेडी को ज़रूर लें। इस होम रेमेडी के 1 या 2 खुराक में ही जो है फ्रेंड्स, इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको एक्सपीरियंस करने मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।